अगर बात करें हम ग्लांजा की जो एस वेरिएंट आता है उसकी म्यूजिक सिस्टम की, तो यहाँ पे आपको 7 इंच का म्यूजिक सिस्टम मिल जाएगा जो काफ़ी एक अच्छी क्वालिटी में आता है। डिस्प्ले क्वालिटी देखेंगे आप काफ़ी अच्छी है और इसका जो टच रिस्पॉन्स है वो भी काफ़ी अच्छा है। और अगर बात करें इसकी साउंड क्वालिटी की, तो यहाँ पे आपको 4 स्पीकर देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे अगर इसको करते हैं म्यूजिक ऑन, तो देख पाएंगे आप काफ़ी अच्छी क्वालिटी आपको देखने के लिए यहाँ पे हमको मिल जाती है। साथ में यहाँ पर 93.5 अगर आप करें तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी मिल जाती है, काफ़ी अच्छा साउंड है, काफ़ी अच्छा बेस मिल जाता है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग।